छोटा सा क्यूट सा पपी पहली बार बारिश में आया। बूंदों को अपने मुंह से पकड़ना चाहा, पर वो फिसल गईं। वो छोटे छोटे पडल्स में कूदता पैर फिसल गया और छपाक पानी में बैठ गया। फिर गोल गोल आंखों से ऊपर देखकर वुफ करके जोर जोर से हंसने लगा। एक छोटी गर्ल ने छाता खोलकर उसे कवर किया। पपी उसके पास चिपक कर बैठ गया और सोचा, बारिश भी क्यूट होती है जब साथ में कोई अपना हो।